हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सफीरुद्दीन केजन मोटर्स उड़ीसा से। आज हम लोग काम करेंगे होंडा वर्ना का जो न्यू मॉडल है। दिखाते हैं आपको। होंडा वर्ना न्यू मॉडल है ये। इसमें सीएनजी फिटिंग किया गया है। पेट्रोल था, इसमें सीएनजी फिटिंग किया गया है। चेकलाइट आता है, इसको हम लोग डायग्नोस करेंगे। एक बार स्टार्ट मारते हैं। स्टार्ट हो गया। चेकलाइट है, कंटिन्यू डायग्नोस करते हैं इसको। ये देखिए गाड़ी में P0302 का कोड आ रहा है। सिलेंडर 2 मिसफायर इरिटेटिव। 2 नंबर सिलेंडर में कुछ फॉरवर्ड है, इसके लिए गाड़ी वाइब्रेशन भी है और गाड़ी में पिकअप भी नहीं है। चेकलाइट आ रहा है। खोलते हैं इसे। ये हम लोगों ने प्लग चेंज कर दिए हैं, एनजी का जेनून लगा लिए। प्लग नया गिरा है, फिटिंग हो गया है। इसको कंप्लीट करते हैं। सब कॉइल भी ठीक है, सही है, चेक कर चुके हैं हम लोग। कंप्लीट करके स्टार्ट मारते हैं। ये कंप्लीट हो चुका है। गाड़ी में स्टार्ट मारते हैं। रेस देखता हूँ। देखते हैं चेकलाइट जाता है कि नहीं, उसका स्कैन करेंगे। चेकलाइट चला गया, कोई लाइट नहीं। एक बार स्कैन करते हैं बंद करके। कोड भी देख लेते हैं, कोड रहता है कि नहीं। हमारे पुस्टा रही जो कि ऑन करे समय लगे। देखते हैं परमानेंट कोड में क्या है। सिलेंडर 2 एक बार डिलीट करेंगे। क्लियर। और एक बार हिट करते हैं। रहता है सिलेंडर 2 का। इसमें कोई कोड नहीं है, स्टोर में कोई नहीं है, परमानेंट में था। इसको एक बार क्लियर कर देते हैं। स्टार्ट मारते हैं इसको। एक देखो ना।